अबे कहाँ गए हम? तुम दोनों इस गेम में कैद हो चुके हो। इस गेम से बाहर जाने के लिए तुम्हें 2 दरवाजे पार करने होंगे। पहला दरवाजा ये रहा तुम्हारे सामने। चल भाई। पहला दरवाजा पार करने के लिए तुम्हें इस रक्षक को मारना होगा। अबे यहाँ पर तो कोई दरवाजा नहीं है। अरे भाई वो देख, वो मॉन्स्टर गेम में फंसे लोगों को खा रहा है। मुझे लगता है उस रक्षक की तरह इस मॉन्स्टर को भी मारना होगा। अबे भाई, मैंने तुझे इस मॉन्स्टर से बचा लिया। चल अब गेम से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढते हैं। गेम से बाहर जाने का दरवाजा तुम्हारी वजह से हमेशा के लिए बंद हो गया। मतलब? इस मॉन्स्टर का मुंह ही गेम से बाहर जाने का दरवाजा था। अरे बाबा क्या कर रहे हो? मुंह ही तो बंद है, पिछवाड़ा रास्ता चलते